हेलो फ्रेंड्स, सुनील के शॉर्ट्स में आप सभी का स्वागत है। कहते हैं चिड़िया चाहे कितना भी आकाश में उड़ ले, उसे एक ना एक दिन धरती पर पांव रखना ही पड़ता है। गाइस, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि भारत के महाराष्ट्र राज्य के राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पैर कभी धरती पर नहीं रखता। इन पक्षियों को ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद है। यह अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाते हैं। अधिकतर हरियल पक्षी झुंड में ही पाए जाते हैं। तो ये फैक्ट आपको कैसा लगा हमारे चैट सेक्शन में लिखना बिल्कुल ना भूलें, और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।